रिलैक्स मैम, फ्री करें। ये वाला दर्द रहता है यहाँ, दोनों तरफ यहाँ दुखता है आपको। कंटिन्यू कंप्यूटर पे वर्क करने के बाद में ये वाला यहाँ से यहाँ जो ब्लाउज जहाँ आ रहा है वो वाली जगह दुखता है। ठीक, ठीक है मैम। लंबे देर से खड़े रह गए ना तो खतरनाक, खड़े रहने पे और बैठने पे भी आ रहा है। मिड थोरेकिक है मैम ये वाला, ठीक है। ऑलमोस्ट देख लीजिए T8 से लेके T12 के बीच में। इतना होता है कि ऐसे चाहे कितना ही मार लो, इतना दुखने यहाँ इस तरह मारने का मन करता है। ठीक है, जरा छोड़िए, मसल वीक है ये, इसको एक अलाइन करते हैं। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बस सांस लेंगे, छोड़ेंगे, वेरी गुड। सांस लेंगे, फ्री करेंगे, फ्री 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 फ्री। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज मैम।